राहुल गांधी को धरने करके निकाल दिया गया लोकसभा के अंदर। जबसे उनकी यात्रा सफल हुई, भाजपा ने यात्रा महंगाई, बेरोजगारी, कांग्रेस सरकार का मामला और अपनी गरीबी खाई है। इसी प्रकार से अपनी यात्रा के लिए राहुल गांधी को धरने करके निकाल दिया गया लोकसभा के अंदर। जबसे उनकी यात्रा सफल हुई, भाजपा ने यात्रा महंगाई, बेरोजगारी, कांग्रेस सरकार का मामला और अपनी गरीबी खाई है। इसी प्रकार से अपनी यात्रा के लिए